आज मैं आंवला का मुरब्बा नहीं है, आंवला का एक अलग तरीके से बनाने वाली हूँ, जो ठंडी के दिनों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर इसे हम सुबह में खाएंगे 1 चम्मच, तो सर्दी खांसी जुकाम जो भी होता है वो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आंवला को बहुत अच्छे से धो लिया है। अब मैं इसे देखिए, यहाँ पे सिलवट्टा है और इससे मैं इसको तोड़ तोड़ के टुकड़े टुकड़े कर लूँगी। देखिए, इसको बीज के साथ ही इसे बीज रहने देंगे। बीज जो है बाद में काफ़ी अच्छा लगेगा खाने में। और ऐसे करके सारा जो है अलग कर लेंगे हम आंवले को। इसको उबाल के भी बनाया जाता है, लेकिन उबाल के बनाने से क्या होगा कि इसमें जो भी इसके गुण हैं, आंवला के गुण, वो सारा पानी के साथ तो निकल जाएंगे। तो इसको बिना उबाले ही हम लोग ऐसे कच्चा ही बस धो के और सिलवट्टा पे ऐसे कूट कूट के इसको बना लें। आंवला में ये जो होता है, तो इसको हम नाखून तो नहीं लगाना चाहिए, मैं आपको तो चाकू से हम निकाल लेंगे अच्छे से कि ये अंदर नहीं रहे, इधर पीछे तो थोड़ा रहता है, इसको मैं निकाल लेंगे चाकू से। ठीक है, देखिए यहाँ जो आंवला है उसको बहुत अच्छे से हमने कूट लिया है। इसको पूरा बारीक बारीक सा, ये जो है ये कढ़ाई में डालने पे काफ़ी अच्छे से गल भी जाता है। चलिए देखते हैं आगे इसका क्या है प्रोसेस। हमने अब इसमें हम देखिए घी डालेंगे। कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब इसमें जो है हम 2 चम्मच घी डालेंगे। घी यहाँ पूरा गर्म हो जाएगा, घी को पूरा गर्म होने देंगे। घी यहाँ पूरा गर्म हो चुका है, घी हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जो आंवला हमने कूटा हुआ है वो आंवला हम डाल देंगे। हाँ, इतना रहेगा, इतना कर देंगे। ढक देंगे, इसको बार बार चलाते रहना पड़ता है। बीच बीच में 2-3 बार इसको चलाते रहेंगे, खुद से पूरा जो है ये पूरा गल जाएगा। यहाँ आंवला जो है पूरा भून चुका है। अब देखिए ये हल्का रेड रेड हो जाएगा, ये पूरा भून चुका है। अब इसमें जो है, अब हम इसमें गुड़ डालेंगे। गुड़ जो है ठंडी में बहुत ही बेनिफिशियल होता है हम लोग के लिए, और ऐसे भी हमें गुड़ ही खाना चाहिए, चीनी उतना यूज नहीं करना चाहिए। और ठंडी के लिए ये बन रहा है मुरब्बा, और तो इसलिए इसमें मैं गुड़ डाल रही हूँ। अब चीनी डाल के भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने 1 कटोरी पूरा भर के गुड़ लिया हुआ है, क्योंकि आंवला जो होता है वो कड़वा मतलब उतना जल्दी किसी को पसंद नहीं आता है, तो इसलिए अब मैं इसमें गुड़ डाल रही हूँ। 250 ग्राम तक गुड़ है इसमें। ये मेरा कैमरा हिल जा रहा है क्योंकि मुझे खुद से ही डालना पड़ रहा है। देखिए यहाँ पे मैंने सारा गुड़ डाल दिया है। अब इसे अच्छे से चला लेंगे। देखिए अब इसको पूरा अच्छे से चला लेंगे और फिर ढक देंगे इसको थोड़ी देर के लिए। ऐसे ही ढक के रहने देंगे, पूरा जो उसमें गुड़ जो डाले हैं वो पूरा मेल्ट हो जाएगा। फिर उसके बाद फिर मैं देखती हूँ आगे कैसे करना है इसको।